एक दिन उस जंगल में भीषण आग गई। समस्त प्राणियों में हाहाकार मच गया। अब अपनी जान बचाकर भागने लगे। नन्ही चिड़िया जिस पेड़ पर रहा करती थी, वह भी आग की चपेट में आ गया और उसे भी अपना घोंसला छोड़ना पड़ा। लेकिन वह जंगल की आग देखकर घबराई नहीं। वह तुरंत नदी के पास गई और अपनी चोंच में पानी भरकर जंगल की ओर लौटी। चोंच में भरा पानी आग में पानी छिड़ककर वह फिर नदी की में गई और इस तरह नदी से अपनी चोंच में पानी भरकर बार